भी बहुत अच्छा लगा। शुरू में मेरे को बहुत क्रोध गुस्सा आया, तू मेरे मैनेजर से बदतमीजी से बात कर रहा था, लेकिन अब मैं बहुत खुश हो गया। तूने अपनी गलती मानी। मैं जानता हूँ बहुत सारे स्कैम चलते हैं, बहुत सारे फ्रॉड कॉल चलते हैं बाबा, इसे ऐसा होता है। अरे सर सॉरी सर, उसके लिए सर आप तो मैंने बोला कि उससे बोला था सर आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा सर। थैंक यू बाबा, तुमने मेरे से बात की और मेरे मूवियों के बारे में नाम बताया। मुझे देख करके सुन करके बहुत खुशी हुई बाबा। तो ठीक है बाबा, अब मैं रखता हूँ, मुझे भी अन्य लोगों से भी बात करनी है बाबा। ठीक है बाबा, मैं रखता हूँ फिर। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू बाबा, थैंक यू।